हेलो, आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूं। और आज जो एसएससी सीजीएल मेंस 2024 की जो परीक्षाएं हुई है, जिसमें काफ़ी ये देखा जा रहा है कि बहुत सारे छात्र जिनके नंबर काफ़ी अच्छे भी आ रहे हैं, लेकिन वे टाइपिंग में उनके अनुसार फ़िलहाल अभी वो जैसे वो बता रहे हैं कि वे टाइपिंग में थोड़े कमज़ोर आए। तो इसका फ़िलहाल तो एक टाइपिंग एक लंबी चीज़ है, टाइपिंग के जो प्रोसेस है वो काफ़ी लंबी है। तो अभी मैं आपको ये वीडियो इसीलिए बना रहा हूँ कि मैं थोड़े से आपको ये सजेस्ट करना चाह रहा हूँ कि कैसे आप इन 2 दिनों के भीतर, जिनकी जो एग्ज़ाम है वो 20 तारीख को है, वो अभी तुरंत उन्हें तो एग्ज़ाम देना है, तो वो अभी क्या ऐसा करें बैठ के, जो कि अभी पहले तो आपको सजेशन दूँगा कि आप यूट्यूब में वो टाइपिंग की कोई वीडियो ना देखें कि ये एसएससी का प्रोटेस्ट करना है, ये करना है। फिलहाल अभी आपने अपनी टाइपिंग पे ध्यान दें। तो अभी मैं आपको थोड़ा-सा इंस्ट्रक्शन देता हूँ कि मतलब मैं आपको हेल्प कर रहा हूँ कि आप ये करें, शायद वो थोड़ी-सी आपकी हेल्प हो सकती है। तो मैं एक साइट खोल रहा हूँ, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो देखिए गाइस, यही है आपका ये टाइपिंग बाबा, आपको खोलना है कंप्यूटर पे। ये टाइपिंग बाबा खोलना है, यहाँ टाइपिंग टेस्ट को क्लिक करना है, या इंग्लिश टाइपिंग को जाना है। ओके, इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ चूज़ करना है, आपको 15 मिनट चूज़ करना है। ठीक है, 15 मिनट चूज़ करने के बाद आपको कोई भी एक पैसेज ले लेना है। यहाँ आपको वर्ड लिमिट को ये डिसेबल कर देना है। ठीक है, ये 15 मिनट करके ये वर्ड लिमिट को मैं डिसेबल कर दूंगा। वो एसएससी ने यही खेला कर दिया। एसएससी ने इसी जगह पे आपका वर्ड लिमिट को हम डिसेबल कर दिए। इसका मतलब कि अब अनलिमिटेड वर्ड आने वाले हैं। ठीक है, इसके बाद बैक स्पेस को आप इनेबल कर दीजिए और हाईलाइटेड को आप डिसेबल कर दीजिए। डिसेबल करके आप यहाँ स्टार्ट इन टाइपिंग मोड में जाए और ये टाइपिंग आप ये देखिए, ये आपका अनलिमिटेड टाइपिंग आ जाएगा। ठीक है, यहाँ से आप अपने टाइपिंग की प्रक्रिया को प्रैक्टिस करते रहें। एक चीज़ है और आपको बताना चाहूँगा, आप यूट्यूब खोलें, जस्ट इस जगह यूट्यूब स्क्रॉल करें और यूट्यूब खोलने के बाद आप क्या करें कि एक टाइपिंग नॉइज़ डाउनलोड कर लें। टाइपिंग नॉइज़ डाउनलोड करने के बाद क्या होगा कि आपको एक टाइपिंग इन्वायरमेंट मिलेगा। वो टाइपिंग इन्वायरमेंट के बाद क्या होगा, थोड़ी थोड़ी सी आपकी टाइपिंग की प्रैक्टिस मजबूत होगी। बस इतना ही कहना चाहूँगा। और हाँ, इतना कहूँगा कि कोई प्रेशर ना ले, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। हाँ, कीबोर्ड चेंज होते हैं, वो एसएससी की प्रॉब्लम्स हमेशा आती है। फिलहाल अभी आपको एग्ज़ाम पे फोकस करना है और आपको एग्ज़ाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। और मैं आपको इसीलिए थोड़ी सी टाइपिंग की हेल्प कर रहा हूँ आपको, क्योंकि मैंने अभी तक जितने भी एसएससी की परीक्षाएं और एसएससी सीएचएसएल की परीक्षाएं तथा आरआरबी एनटीपीसी की परीक्षाएं, जितनी भी परीक्षाएं दी हैं, उस वजह से मेरा टाइपिंग काफ़ी अच्छा स्कोर रहा है। और मैंने टाइपिंग में 0.33% ही एसएससी की लगभग जितनी भी परीक्षाएं हुई थी 2018 से लेकर 2022 तक, उनमें मेरे मार्क्स आए हैं परसेंटेज अनुसार। तथा जब मैंने आरआरबी एनटीपीसी की भी परीक्षाएं दी थी, जिसमें कीबोर्ड लॉक रहता था, तो आप ये उम्मीद कर सकते हैं कि आपको बैक स्पेस यूज़ नहीं करना है और आपको टाइपिंग देनी है। तो आप बिल्कुल भी फ्रस्ट्रेट ना हो, बिल्कुल भी टेंस ना हो। इस सिचुएशन को मिलकर डील करेंगे और कुछ भी दिक्कत हो तो आप हम मुझे कमेंट करें। और आप अगर कुछ आपको हेल्प चाहिए तो मैं आपको हेल्प के लिए तैयार हूँ। धन्यवाद।